सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले है। बच्चों की सर्दी खांसी को इन घरेलू तरीकों से मिनटों में करें दूर। बच्चों का इम्यून सिस्टम कमजोर होने के कारण वो जल्दी सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। इसके अलावा इन्फेक्टेड व्यक्ति या सर्द हवा के कारण भी बच्चे जल्दी बीमार हो जाते हैं। बच्चों के बीमार पड़ने पर पेरेंट्स उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं, लेकिन दवाइयां बच्चों के शरीर पर बुरा असर डाल सकती है। सर्दियों में होने वाली इन छोटी मोटी समस्याओं को दूर करने के लिए आप कुछ घरेलू तरीके भी अपना सकते हैं। इन असरदार घरेलू नुस्खों से आपके बच्चे बिना किसी परेशानी के सर्दी जुकाम से राहत दिला सकते हैं। आइए जानते हैं बच्चों की सर्दी खांसी को दूर करने के लिए असरदार घरेलू उपाय। 1 अजवाइन। 1 कप सरसों के तेल में थोड़ी सी अजवाइन और 10 कली लहसुन को भूनें। इसे ठंडा करने के बाद बच्चे की अच्छी तरह मालिश करें। इसमें मौजूद एंटी इंसेक्टिसाइड और एंटी वायरल गुण बच्चों को सर्दी खांसी से तुरंत राहत दिलाएंगे। 2 अदरक और दालचीनी को पीसकर इसे 1 कप पानी में 20 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। इसके बाद इसमें शहद मिक्स करके बच्चों को 1 चम्मच पिलाएं। इससे उन्हें सर्दी, जुकाम और खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। 3 शहद। सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या होने पर उन्हें शहद का सेवन कराएं। इससे उन्हें तुरंत आराम मिल जाएगा। 1 चम्मच नींबू के रुपए में 2 चम्मच शहद मिलाकर सेवन करवाने से भी उन्हें आराम मिल जाएगा। 4 संतरा। विटामिन सी के गुणों से भरपूर संतरा शरीर में सफेद रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है, जिससे सर्दी खांसी जैसी समस्याएं दूर रहती है। इसके अलावा संतरे का रुपए पीने से गले की खराश भी दूर हो जाती है। 5 सहजन। सहजन की मुट्ठी भर पत्तियों को 1-2 कप नारियल के तल में गर्म करें। इसे सुखाने के बाद बच्चों के सिर की मालिश करें। इससे बच्चों की सर्दी, खांसी और कफ की परेशानी दूर हो जाएगी। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।